الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال الله تبارك وتعالى قد أفلح من تزكى وقال الله تبارك وتعالى قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة وقال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يذكرون واغفر لي بما لا يعلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة في لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اس کے فضل اور کرم اور عنایت سے آپ ساتھیوں سے ملاقات ہو رہی ہے جامع رحیمیہ اس مسجد میں دوسری مرتبہ آنا ہوا ہے ایک مرتبہ تو دو سال پہلے ہمارا تنظیمی اسلامی کا اجتماع تھا تو تنظیم ہی کے رفقا کے ساتھ ملاقات تھی البتہ یہاں بہت سارے طلبہ مجھے دکھائی دے رہے ہیں جو یقیناً حفظ کے طلبہ ہیں یہ پیچھے موجود تھے تو ان سے اس وقت بھی تھوڑی سی گفتگو ہو گئی تھی آج البتہ یہ مغرب کی نماز کے بعد اہتمام ہے اور ایک درس قرآن یا دینی گفتگو کا اہتمام ہے جس میں حضرات بھی شریک ہیں یہ طلبہ بھی شریک ہیں خواتین بھی باقاعدہ مجلس میں موجود ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کا بیٹھنا قبول فرمائے جامعہ کو اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے خیر کا ہدایت کا باعث بنائے اور ہماری انتظامیہ جو یہاں کی ہے ان کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ وہ تعاون فرماتے اور یہ محافل منعقد کرنے کا ہمیں موقع ملتا ہے کچھ میرے تعارف میں کچھ زیادہ بات آ گئی اس وجہ سے میں نے اللہ کے رسول علیہ السلام کی تعریف کرتا دعا پڑھی ہے بلکہ مانگی ہے ویسے تو سامنے تعریف کرنا پسندیدہ نہیں ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ہمیں اس سے روکا ہے تو تعریف پیچھے ہونی چاہیے اگر کرنی ہے اور دعا کے ساتھ ہونی چاہیے مگر ہمارا مسئلہ الٹا ہے اچھا یہ میں عمومی بات کر رہا ہوں بات آگے تو یاد دہانی ہم لوگ پیچھے غیبت کرتے ہیں جو کہ حرام ہے حالانکہ اگر کسی میں مجھ میں آپ نے قابل اصلاح بات ہو تو تنہائی میں محبت کے ساتھ اصلاح کی نیت کے ساتھ توجہ دلانی چاہیے وہ ہم کہاں کرتے ہیں پوری قوم کے سامنے اور اگر وہ خیر کے کلمات کہہ دیں تو وہ پیچھے کہنے چاہیے عام حالات میں کیونکہ استثناء ثابت ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے بعض صحابہ کرام کو ترغیب و تشویق بھی دلائی مجھے قرآن سناؤ تو ملان داؤدی عطا ہوا موسیٰ شریف رضی اللہ عنہ وغیرہ استثناء موجود ہے مگر یہ کہ سامنے تعریف کرنا حضور نے پسند نہیں فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اور اگر ہو جائے تو یہ دعا بڑی پیاری ہے اور یہ میں دل سے دعا کر رہا ہوں اپنے لیے بھی اور ہم میں سے جس کسی کو بھی اللہ تعالیٰ نے وہ خیر عطا فرمایا اور اس کی تعریف اس کے سامنے ہونا شروع ہو جائے اللہ اس فتنے سے میری آپ کی حفاظت فرمائے اب حضور نے کیسے کیسے ہماری رہنمائی فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون اللہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اس پر میرا مؤاخذہ نہ کرنا تجھے کسی کی بندگی کی نفع نوازوں کی محنتوں کی صدقات کی انفاق کی کوئی حاجت نہیں ہے تو میرے یہاں سے یہ بڑی غالی فکر ہے میری لا تؤاخذنی بما یقولون اللہ جو یہ کہہ رہے ہیں اس پر میرا مؤاخذہ نہ کرنا وجعلنی خیرا مما یقولون اور اللہ یہ جو گمان میرے بارے میں کر رہے ہیں بڑا
रहकर बना। और अगली बात सुभान अल्लाह कमाल की इंतहा है, वग़फिर ली लिमा ला यअलमून। और अल्लाह ये जो नहीं जानते उस पर मेरी बख्शिश फरमा दे, मेरी मग़फ़रत फरमा दे। वग़फिर ली बिमा ला यअलमून, जो ये जानते नहीं, नहीं क्या बात, जो कोई भी है वो साहिर को देखता है, बातें को थोड़ा ही देखता है, कुछ लम्हात को देखता है, सारी जिंदगी को थोड़ी देखता है। ये अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने दुआएं सिखाई, हमें याद करनी चाहिए, अपने माबूदात में शामिल करनी चाहिए। अल्लाह मेरी आपकी हम सब की हर फितने से हिफाजत फरमाए। मौजू एक एतबार से बड़ा आसान है और एक एतबार से बड़ा मुश्किल है। हकीकी कामयाबी मुसलमान है, अल्लाह के घर में बैठे नमाज अदा की है, सूरतुल फातिहा की तिलावत सुनी भी और तिलावत की भी है सुन्नतों पे, मालिक यौमिद्दीन का तर्जमा भी हमें मालूम है, इय्याका नअबुदु का तर्जमा भी हमें मालूम है, तो ये तो पता है कि हकीकी कामयाबी है। इस एतबार से मौजू बयान करना आसान है। हाँ, कोई अल्लाह ही को ना मानता हो, आखरत ही को ना मानता हो, तो पहले तो दलाइल पेश करना पड़ेगी कि अल्लाह है, खालिक है, मालिक है, माबूद है। दलाइल पेश करना पड़ेंगे, आखरत है, मरने के बाद जिंदगी है, नतीजे सामने आएंगे। जो अल्लाह को और आखरत ही को नहीं मानता, उससे तो पहले ये बहसें की जाएंगी, फिर उसके सामने बात आएगी कि हकीकी कामयाबी या हकीकी नाकामी क्या है, हकीकी फायदा या हकीकी नुकसान क्या है। अलबत्ता यहाँ मुझे वो दलाइल देने की ज़रूरत नहीं है, हमारा ईमान तो है कि ये दुनिया आरजी है, फ़ानी है, चंद रोज़ा है, ख़त्म हो जाने वाली। हमारा ईमान तो है आखरत हमेशा की ज़िंदगी है, दाइमी है, हमेशा हमेशा का मामला है वहाँ का ज़िंदगी का, ये हमारा ईमान तो है। हाँ, हम ईमान वालों के हवाले से एक सवाल ज़रूर है, क्या यकीन भी है? जैसे अल्लाह ताला ईमान वालों से फरमाता है सूरह निसा की आयत नंबर 136 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, ए ईमान वालों ईमान लाओ अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिही, और उस किताब जो अल्लाह ने अपने रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई। खिताब किससे? ईमान वालों से। ए ईमान वालों अल्लाह पर ईमान लाओ, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर ईमान लाओ और कुरान हकीम पर ईमान लाओ। मानने वालों से मानने का मुतालबा, जैसे बचपन से पढ़ते आए ईमान मुजमल, उसमें अल्फाज इकरार बिल लिसान व तस्दीक बिल क़ल्ब, ज़ुबान में इकरार भी व दिल की तस्दीक भी, दोनों लाज़िम है। तो एक एतबार से मैं इस तरह का मौजू बड़ा आसान है, हमारा ईमान ऐसा मसला कहाँ है आखिर, लेकिन इस पहले वाले आसान में भी मुश्किल पहलू है। मानना एक शय है, मसलन अल्लाह को मानना एक बात है, अल्लाह की मानना ये दूसरी बात है, रसूलुल्लाह अलैहि सलाम को मानना एक बात है, रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की मानना दूसरी बात है, आखरत को मानना एक बात है, आखरत का यकीन करके उसको मकसूद और मतलूब बनाकर जिंदगी गुजारना ये दूसरी बात है। तो अल्लाह को मानने वाले तो हैं, क्या अल्लाह की मानने वाले भी नजर आते हैं? हाँ हाँ, नमाज में, दुकान पर अल्लाह की मानने वाले, शादी ब्याह के मौके पर अल्लाह की मानने वाले, मैयत के मौके पर अल्लाह की मानने वाले, मामला की जिंदगी करते वक्त अल्लाह की मानने वाले, घर वालों के साथ रवैया, पड़ोसियों के साथ रवैया, रिश्तेदारों के साथ रवैया अल्लाह ताला की मानने वाले, घर में इंतकाल हो जाए वरासत को शरीयत के हुक्म के मुताबिक तकसीम करना अल्लाह के मानने वाले नजर आते हैं, पार्लियामेंट में अल्लाह के मानने वाले, अदालत में अल्लाह के मानने वाले, अफवाज के जिम्मेदारान में अल्लाह की मानने वाले, अल्लाह को मानने वाले तो सब है, अल्लाह की मानने वाले, रसूलुल्लाह को मानने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह की मानने वाले। एक हदीस से बात वादे होगी जामे तिर्मिज़ी शरीफ में, मोमिन वो है जिसे देखकर अल्लाह याद आए, मोमिन वो है जिसे देखकर अल्लाह याद आ जाए। एक और जुमला सुनने वो तशरीह में है, ये हदीस शरीफ मुकम्मल हो गई, मोमिन वो जिसे देखकर अल्लाह याद आए, ये हदीस है तिर्मिज़ी शरीफ। उम्मती वो होगा जिसे देखकर मोहम्मद और रसूलुल्लाह याद आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब बताइए बहसियत ही मजमूई
बहसियत मजमुई आज हम मुसलमानों को देखकर लोगों को अल्लाह याद आता है, लोगों को रसूलुल्लाह याद आते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, इतनी भी नाउम्मीदी ना करें, हो सकता है कुछ जगह कुछ कुछ, लेकिन बहसियत मजमुई तो अल्लाह को मानना एक, अल्लाह की मानना दूसरी बात, रसूलुल्लाह अलैहि सलाम को मानना एक, रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की मानना अलग बात, आखरत को मानना एक है, आखरत का यकीन करके उसकी तैयारी करना। अभी चेक करते थे, अभी हमने मगरिब की नमाज अदा की, ठीक है, और शाम के असकार इससे पहले पढ़े जाते हैं। मारूफ शायद हमारे जहन में कि मगरिब के बाद अजकार है, नहीं, वो असर के बाद है, असर से मगरिब के दरमियान में नबी अलैहिस्सलाम के मसनून अजकार और फजर के बाद नबी अलैहिस्सलाम के मसनून अजकार, उस पर दुआ आती है अल्लाहुम्मा अजिरनी मिन अन्नार। क्या तर्जमा है इसका? अल्लाह मुझे आग से बचा। ये दुआ किसने सिखाई? वो तो मासूम है, वो तो खताओं से पाक है। जन्नत का दरवाजा सबसे पहले उनके लिए खोला जाएगा, शिफात कुबरा का खुदा अदा किया जाएगा, बाद अस खुदा बुजुर्ग तो ही हिस्सा मुख्तसर उनकी ज़ात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो सुबह कितनी मरतबा? 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिन अन्नार इल्ला मुझे आग से बचा। शाम में 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिन अन्नार इल्ला मुझे आग से बचा। रात के क़याम की तिलावत के दौरान में जन्नत का जिक्र है तो जन्नत का सवाल, जहन्नम का तज़किर है तो जहन्नम से बचने का सवाल, और अल जन्नत हक़ुन व नार हक़ुन मसूल के अल्फाज हैं, अल्लाह जन्नत हक है, अल्लाह जहन्नम की आग भी हक है। अच्छा, हम और आप जन्नत के बारे में कितने सीरियस हैं, हम और आप जहन्नम के हवाले से कितने फिक्रमंद हैं? चेक कर लें, पिछले 24 घंटों में मैंने और आपने शऊरी तौर पर रबा रबी में नहीं, अल्लाह जन्नत नार अल्लाह जन्नत नार अल्लाह जन्नत नार अल्लाह जन्नत नार, ये नहीं, शौरी तौर पर मैंने और आपने पिछले 24 घंटों में अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल कितनी मरतबा किया? मैंने और आपने पिछले 24 घंटों में अल्लाह ताला से जहन्नम से कि वो हमें बचा ले, ये शौरी तौर पर दुआ कितनी मरतबा की? इससे पता चलेगा कि एक एतबार से जो मौजू आसान है वहां भी हम मुश्किल में। आपने मैंने पिछले 24 घंटे बल्कि पहले मैंने और आपने पिछले 24 घंटों में शौरी तौर पर अल्लाह ताला से जहन्नम से बचने की दुआ कितनी मरतबा की? शौरी तौर। अच्छा, और जिनसे हमें प्यार है, जिनसे हमें मोहब्बत है, हमारे घर वाले, बीवियां, हमारे बच्चे, मुतालिकीन, अभी आप में से मुझ में से किसी के मोबाइल पर मैसेज आ जाए कि बच्चे का हाथ जल गया है, तड़प उठेंगे या नहीं, भागेंगे नहीं यहां से? क्या ख्याल है? बिल्कुल सीधी सी बात है, हम तो अपनी या अपने बच्चे की उंगली पर माचिस की तीली का जलना भी गवारा नहीं कर सकते ना, तड़प जाएंगे। तो जहन्नम की आग के बारे में फिक्रमंद है, सिर्फ इसको चेक कर ले, ये दुआएं हम कितनी मरतबा कर रहे हैं, हालांकि जन्नत से दुआओं से मिलने वाली नहीं। इसको चेक करके पता चल जाए, खवातीन मजलिस में शरीक है, हमारे लोग रोते हैं और बहुत से मौके पर रोते हैं, मेरी और आपकी माँ को भी रोना आया था, कब रोना आया था? एक दिन वही अम्मा आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रो दिन क्या मुझे जहन्नम की आग ने रोला, उम्मत की माँ को जिनकी इफ्फत और पाक दामनी का ऐलान रब ताला अपने कलाम में आयात नाज़िल फरमाकर कर रहा है, उन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा का रोना किस बात पर है? जहन्नम की आग के खौफ से। किस घर में, किस घर में क्या था? हुजरा था, जिस हुजरे में दो दो महीने चूल्हा न जलता, ऐसे ही ना फरमाती अल्लाह के रसूल क़यामुल लैल में सजदे की हालत में उठकर अपनी टांगों को खड़ा कर लेते, तभी सजदा होता हुज़ूर का तहज्जुद की नमाज, और जब सजदे से क़याम में उठते क़याम बड़ा तवील होता, मैं अपने पैर को सीधा कर लेते। कभी ऐसा होता हुज़ूर अलैहिस्सलाम फजर की नमाज के बाद तशरीफ लाते तो फरमाती घर में कुछ खाने को नहीं है, अल्लाह के रसूल फरमाते चलो ठीक है मैं रोजे की नियत कर लेता हूँ,
एक बीवी के पास शोहर को नाश्ते के लिए पेश करने को कुछ नहीं है तो उस बीवी का हालत क्या होगा। मगर अल्लाह के रसूल क्या फरमाते, चलो मैं रोजे की नियत कर लेता हूँ। फिर ही मसाइल इसमें अपनी जगह, ठीक वो तफसील अपनी जगह। मगर इन सारी बातों में बीवी और आपकी माँ को कभी रोना नहीं है। रोना कब आया, मुझे जहन्नम की आग दे उसके खौफ ने रोला। तो ये तो अभी बात शुरू में करना चाहिए है कि मौजू हकीकी का हमें भी बड़ा आसान मौजू है, कुरान हकीम के हर सफ़े पर मौजूद है, हमें समझ में आती है। तो समझ आना एक शय, हम उसे मानते हैं एक शय है, हम उसे यकीन रखते हैं ये दूसरी शय है। आप तवज्जो फरमाए, हमारे बच्चों की मैथ्स कमजोर होते हैं परेशान है, हमारे बच्चों की इंग्लिश कमजोर होते हैं परेशान है, हमारा बच्चा अपने एकेडमिक्स की जिंदगी में खासतौर पर वो माँ बाप जिनके बच्चे हिफ्स कर रहे हैं, मेरे चार कर चुके हैं, एक दो तीन चार अल्हम्दुलिल्लाह और दो कर रहे हैं, तो उनकी मैंने होम स्कूलिंग वगैरह जो भी मुनासिब अल्लाह ने तौफीक दी मैं कर रहा हूँ। तो होता है बेटा एक साल लेट है, मैंने कह दिया उसको बेटा कोई टेंशन नहीं, तेरे बाप ने कुछ नहीं तुझसे पूछना कि तुझे मैट्रिक के अंदर दो साल ज़्यादा क्यों लगे, और इंशाल्लाह रब ने भी कब्र में नहीं पूछना कि ए प्लस क्यों नहीं आया, ए प्लस क्यों नहीं आया, ए क्यों आया, कोई टेंशन नहीं। बेटी को प्राइवेट पढ़ा दिया है, अरे बेटा कुछ नहीं पूछूंगा तुझसे, अंग्रेजी में क्यों कमजोर हो गई, फलां में क्यों कमजोर, लेकिन तेरी नमाज नहीं कमजोर होगी, तेरा कुरान नहीं कमजोर होगा, तेरा अकीदा नहीं कमजोर होगा, इस घर में शैतान ने नहीं आना। आज हमारी फिक्रें हैं वो बड़ी प्यारी हमारे बच्चे ने तिलावत की है तो वो आयत भी जहन में है, वअम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस, रब ने नियमत आपको अता फरमाई तो उसकी उसका जिक्र फरमा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तहदीस से नियमत के तौर पर से होती है, लेकिन गौर फरमाइए हमारे बच्चों की अंग्रेजी कमजोर, हमारे बच्चों की मैथ्स कमजोर, हमारे बच्चों की आईटी एक्सपर्टीज, हमारे बच्चों का कंप्यूटर का मामला कमजोर, हमारे बच्चों के नंबर कब हम टेंशन में आते कि नहीं आते, हमारे बच्चों की नमाज कमजोर, हमारे बच्चों का कुरान बंद, हमारे बच्चों के अखलाक खराब, हमारे घर के अंदर बेपरदगी खुदा न खास्ता, हमारे घर के अंदर फिल्में ड्रामे ना जाने, हमारे घर में शैतानी काम खुदा न खास्ता, हमारा गेटअप जो है वो अल्लाह उसके रसूल की तालीम के खिलाफ, इस पर हमें कोई परेशानी। इससे ये यानी इस तरह का जायजा लेने से जो मैंने दुआ की बात की है यही कुछ मिसालें छोटी सी थी, अभी छोटी हैं मसाइल को बड़े से आगे से कराएगा अच्छा। अगर इन हवालों से हम अपना तजिया करें तो अंदर से कोई जवाब आएगा कि हम जानते हैं यार असल कामयाबी है, हम जानते हैं आखरत है, हम जानते हैं जन्नत जहन्नम किसी शय का नाम है, ये जानना अलग शय है, हकीकतन मानना यकीन करके मानना दूसरी शय है। अंग्रेजी में कहेंगे नॉलेज होना एक शय है, कन्विक्शन होना दूसरी शय। अगर हमारा आज आखिरत पर ईमान है तो मुझे बताइए ये कत्ल बड़े आराम से हो गए, भाई भाई को मारना, ये वरासतों के माल पर डाके डालना, ये लोगों की जायदाद को हड़प करना, सूद खोरी के धंधे जारी रखना, अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग जारी रखना, ये झूठ बोलना मुनाफे की निशानी, ये खयानत करना मुनाफे की निशानी, ये वादा तोड़ना मुनाफे की निशानी, ये गालियां देना मुनाफे की निशानी, धड़ल्ले के साथ कौमी मिजाज बनाना, ये बेपरदगी का आलम, दावा मोहम्मद मुस्तफा को मानने का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में सहाबे किराम फरमाते हैं कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कवाली पर्दा करने वाली लड़की से ज्यादा हया वाले थे, फातिमा ज़हरा मोहम्मद मुस्तफा अलैहि सलाम की रख्त जिगर फरमाती है मेरा जनाजा उठाना रात की तारीकी में उठाना, औरत को तो जब कफन दिया जाता उसके कपड़ों के हिस्से या तादाद मर्द से ज्यादा, एक फिकही तरतीब के मुताबिक मर्द के कपड़े कितने कफन में, तीन औरत के और पोशीदा पांच, उस पर वो फरमाती है मेरा जनाजा रात की तारीकी में उठाना, ठीक है ना। अब आयशा हमारी माँ तो अल्लाह के रसूल हमारे रूहानी वालिद हैं, तो हम उनकी क्या है रूहानी औलाद है ना, तो आज इस उम्मत की बेटियों का ड्रेस कोड कैसा है, आज उम्मत की बेटियों का लिबास कैसा हो गया, क्या ड्रेस। और जरा ऊपर की बात करूं
اقتدار دوبارہ مل جائے یا ہمارے کیسز سیٹ ہو جائے. میں کسی کی حمایت کی بات نہیں کر رہا ہوں, عمومی بات کر رہا ہوں. جی اقتدار عزیز ہے, ملک کا بیڑا غرق ہو تو ہوتا رہے. 130 کلومیٹر ہماری سرحد سے مودی نے نئے ایئر بیس کا آغاز کر دیا اور ہماری ایٹمی صلاحیت ان لوگوں کو کھٹکتی ہے. جو بائیڈن امریکی صدر ہے وہ کہتا ہے کہ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت بے قاعدہ ہے, ٹھیک ہاتھوں میں نہیں ہے اور پاکستان دنیا کے خطرناک ترین ملکوں میں ہے. ایسے ہوا میں تو بیان نہیں آ جاتے نا, ادھر وہ بیان دیتا ہے کہ ادھر مودی یہ کر رہا ہے اور ادھر کہوٹا پر ماضی کے حملے کی کوشش آپ کو یاد ہے اسرائیل کی. تو یہ دنیا تو ہماری دشمن بنی ہے, اسلام کے دشمن ہمارے دشمن بنے بیٹھے اور ہمارے والوں کا حال کیا ہے؟ ہمیں حکمرانی مل جائے, ہمیں اقتدار مل جائے, ہمیں اختیار مل جائے, آپس کی سر پھٹا پل کے معاملات ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. عدالت فیصلے دیتی ہے کہ شریعت حرام قرار دیتی ہے سود کو. ساری تفصیلات آ گئیں. وفاق شریعت عدالت کا فیصلہ 1991 کا, سپریم کورٹ پاکستان کے شریعت پہلے بینچ کا فیصلہ 1999 کا, پھر وفاق شریعت عدالت کا اس سال کا 2022 کا فیصلہ کہ یہ سود کی حرمت شریعت نے بتائی ہے اور بینک ہمارے انٹرسٹ کو سود ہی ہے, ربا ہے, اس کو ختم کرو نا. وہ کہتا ہے اسٹیٹ بینک, ہم تو دوبارہ تمہارے خلاف جو ہے وہ سپریم کورٹ پاکستان میں جائیں گے. پھر مسئلے کو لٹکا دیا گیا سود کے معاملے میں. ٹرانسجینڈر ایکٹ کا بل تو پاس ہو گیا نا, یہ تو بعد میں باتیں کھلی ہیں تو ابھی سب آواز اٹھ رہی ہیں. سارے پاس کرنے میں موجود تھے. جتنی آپ کی ہماری سیاسی جماعتیں, دینی سیاسی جماعتوں کو ہٹا دیں, باقی جتنی ہیں, کہیں تو میں سادہ کا نام لے لوں, ایم کیو بھی ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, نون لیگ بھی ہے, تحریک انصاف بھی, سارے کے سارے سب نے جو یہ ایکٹ پاس ہو چکا 2018 میں اس کی حمایت میں ووٹ دیا تھا. دو خواتین تھیں, ایک جماعت اسلامی کی, ایک جمعیت علماء اسلام کی, انہوں نے تھوڑی سی آواز اٹھائی, دو کو کون پوچھتا ہے. اور شرم کا مقام یہ ہے صرف یہ دو خواتین نہیں تھیں دینی سیاسی جماعتوں کی, کچھ اور بھی سیٹیں تھیں دینی سیاسی جماعتوں والوں کے. کچھ نہیں بتاؤں گا کیا ہوگا. ساروں نے حمایت کی, باقیوں نے ساروں نے حمایت کی. یہ تو ڈنگے کی چوٹ پہ کھڑے ہیں. میں آپ اور مثالیں دے سکتا ہوں جہاں شریعت کے خلاف قانون سازی ہوئی ہے اور یہ سارے کے سارے ملوث ہیں. یہ سارے کے سارے آپ کو دلائل سے بات پیش کر سکتا ہوں, تقسیم میں نہیں جا رہا. یہ ساری حرکتیں کیا بتا رہی ہیں؟ ہمارا ایمان ہے, ہمارا یقین ہے. یہ لوٹ مار, میں نے کچھ اشارے آپ کو دے دیے. ایک جملہ میں کل پرسوں سے سنا دوں مختلف مقامات پر. ہمارا ایمان کیسا ہے؟ وہ ہمیں قبر, ہمیں ہمارا ایمان اکثر و بیشتر بستر سے اٹھا کر مصلے پر نہیں لا رہا, اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارا ایمان قبر سے اٹھا کر جنت میں دے جائے. بھائی زہر عصر مغرب عشاء چار نمازیں نا, پانچویں بھی تو فرض ہے. کون سی فجر کی؟ عشاء میں کتنی صفیں ہوتی ہیں؟ کہیں پانچ کہیں چار. فجر میں ایک. کیوں؟ سمجھ آ رہی تھی. تو یہ نمازیوں کا بھی ذکر کر دیا میں نے, باقیوں کا بھی ذکر آ گیا. ہم بھی کہیں نہیں کہ میں آپ ہم بھی کہیں نہ کہیں کھڑے ہوئے ہیں. تو جس کو میں نے اور آپ نے یہ جانا کہ موضوع ایک اعتبار سے بڑا آسان ہے, وہ اتر بھی بہت ہی مشکل نکلا. کیوں؟ تصور کرے کامیابی اصل میں کیا ہے. میں نے عرض کیا نا, یہاں ہم سب مسلمان, اس لیے مجھے وہ دلائل پیش کرنے کی ضرورت نہیں جو ان کو دیے جائیں جو اللہ کو نہیں مانتے, جو آخرت کو نہیں مانتے. ہم تو مانے بیٹھے. میں نے آیت کریمہ تلاوت کی, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ, اور تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا قیامت کے دن. موت ہر ایک کو آنی ہے. اچھا آپ اور مرنے کو تیار ہیں ابھی ابھی اس وقت؟ ہاں سب کہیں گے ہاں. کیوں؟ مسجد میں بیٹھے. اچھا ہمارے معاملات ٹھیک ہے اللہ کے ساتھ؟ ہمارے معاملات ٹھیک ہے بندوں کے ساتھ؟ ہمارے معاملات ٹھیک ہے اس قرآن کے مطابق؟ ہماری زندگی ٹھیک ہے صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق؟ ہماری زندگی کا مقصد بھی وہی ہے جو محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی محنت کا مقصد تھا؟ اس کے بعد سوچیں ہم مرنے کو تیار ہیں. پھر جواب آتا ہے نہیں. کیوں مرنے کو تیار نہیں؟ کیوں تیار نہ ہوں گے تو موت نہیں آئے گی کیا؟ اور حقیقی بندے مومن تو تیار رہتے ہیں. کیوں؟ وہ آیت الکرسی بھی پڑھتے ہیں فرض نماز کے بعد, ہے نا, اور اس کی فضیلت بھی پڑھتے ہیں. جو آیت الکرسی کا اہتمام کرے فرض نماز کے بعد تو جنت میں داخل ہونے سے کیا رکاوٹ ہے؟
ये तो फजीलत हो गई। फजाइल भी जरूरी है, आमाल भी लाजिम है, और वो एक अमल है कि फर्ज नमाज के बाद अल्लाह की कुर्सी का इहतमाम करें, अल्लाह के रसूल की हदीस से इहतमाम करते हैं, अल्लाह कबूल फरमाए। और एक मोमिन को इंतजार रहता है कि रब का दीदार मिले मुझे। और अबू दाऊद शरीफ की सही हदीस मुहद्दिसीन में कोई इसमें इख्तलाफ नहीं, तवील हदीस है, बंदे मोमिन का इंतकाल होता है उसकी रूह निकाली जाती है, उसके लिए कफन जन्नत का लाया जाता है, खुशबू जन्नत से लाई जाती है, और ये आनंद फानंद होता है फरिश्तों के जरिए, और उसकी रूह को पहले दूसरे तीसरे चौथे पांचवें छठे सातवें आसमान तक ले जाया जाता है, रब ताला के हुजूर पेश किया जाता है, रब ताला की तरफ से उसको मुबारकबाद दी जाती है, और हुक्म होता है कि इसको इसकी बरज़ख यानी कब्र के हवाले कर दो, और बरज़ख में उसको कब्र में उसको जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है, वहां से खुशबू भरी हवाएं आना शुरू होती। ये कहते यार अभी अभी क़यामत बुलवा कर दे, अभी मैं एंटर करता हूँ जन्नत में, तो उसको तसल्ली दी जाती है, अभी तो ये मजे ले ले, जन्नत में दाखिला अपने मौके पर होगा। इधर मौत इधर रब के दीदार से शर्म उसको मिलेगी, और जन्नत का उसको मकाम में ठिकाना भी दिखा दिया जाएगा। अल्लाह हमें इस बात का यकीन अता फरमाए, रब से मुलाकात का शौक अता फरमाए, रब से मुलाकात का शौक अता फरमाए, शौक अता फरमाए। भाई सीधी सी बात है, ये सारी दुनिया अल्लाह ने बनाई मकसद के साथ, ये मुझे और आपको जिंदगी दी है मकसद के साथ, खाने पीने मौज उड़ा लेने के लिए नहीं। इट्स माई स्टाइल, इट्स माई चॉइस, इट्स माई लाइफ, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, जो चाहूँ सो मैं करूँ, ये काफिर का नारा है, ये आज़ाद कस्म के लोगों का नारा है। मुसलमान आज़ाद है कि पाबंद है जी? हाँ, ऐसा पाबंद है कि बाकी उसे आज़ाद हो जाएगा। सुभान अल्लाह, वो एक सजदा जिसे तू गिना समझता है हजार सजदों से देता है आदमी को नजात। जी, जो एक का पाबंद हो जाए बाकी उसे उसको आज़ादी मिल जाएगी। और जो इधर भी ठोकर मारे, यही शिर्क के रद के लिए दलील है, जो इधर भी ठोकर मारेगा, इधर भी जाके झुकेगा, इधर भी जाके झुकेगा, उसको कभी सुकून नहीं मिल सकता। तौहीद सुकून देती है और शिर्क इंतशार पैदा करता है, बर्बादी भी करता है। बहरहाल, अब आइए जरा मौसम का दूसरा हिस्सा। एक हिस्से के निर्देश तो आसान था, मगर उसमें भी मुशक्कतें नजर आ गई, या एनालिसिस हुआ, तजिया हुआ, तो कुछ एहसास हुआ। अब हकीकी कामयाबी क्या है? वो जो आयत करीमा थी आले इमरान की आयत नंबर 186, उसमें अगले अल्फाज हैं, फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो जहन्नम से बचाया गया, जहन्नम की आग से बचाया गया और जन्नत में दाखिल किया गया, फ़क़द फ़ाज़, अल्लाह ताला अपने कलाम में फरमा रहे यकीनन वो कामयाब। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और अल्लाह फरमाता है ये अल्फाज तीन मरतबा कुरान हकीम में आए, और दुनिया की जिंदगी धोखे और फरेब के सिवा कुछ भी नहीं। अल्लाह हमारा खालिक है, उसने हमें पैदा फरमाया, हमने मरना है उसी के हुक्म से, दोबारा उठना है उसी के हुक्म से, और मरने के बाद जवाब हमने अल्लाह को देना है। कामयाबी के और भी मैार आते हैं, जिक्र कर लूँ को दुनिया वालों के अतबार से, मगर खालिक का मैार क्या है? जो जहन्नम से बचाकर जन्नत में दाखिल किया जाएगा यकीनन वो कामयाब होगा। रही दुनिया की जिंदगी, ये धोखे और फरेब के सिवा कुछ नहीं। रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की अजीब हदीस, बड़ी अजीब दलील है, आपको सही निहान में है, अल्लाह के पैगंबर ने हमारे रोज़मर्रा के मिसाल दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखो, एक शख्स घर में खाना तैयार करता है, करवाता है, और आज हमारी कौम ने खाने पीने में बड़ी तरक्की की है। मैं खुद कराची से ताल्लुक़ रखता हूँ, और जब पूरी पाकिस्तान में जाता हूँ तो हर जगह या तो हमारे ब्रांड्स की जो ब्रांड क्रेज हमारे आगे ना, बड़े बड़े ब्रांड्स का, ये खूब नजर आ रहे हैं या खाना पीना खूब नजर आ रहा है। बहरहाल, तो अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बंदा देखो, अपने खाने को खुश ज़ायका बनाने के लिए, खुश नुमा, जितनी कई टॉपिक होती है, ये प्रेजेंटेशन का मामला होता है, कई वो कहते हैं एक्सेसरीज होती, सजाया जाता है खाने को, क्या क्या डाला जाता है, जितना बंदा उस पर वक्त लगाता है, पैसा लगाता है, अपने खाने को खुश नुमा बनाने के लिए, खुश ज़ायका बनाने के लिए, ठीक हो गया। जब खा लेते हैं उसके बाद फिर क्या होता है? कहाँ जाते हैं फिर खाने के बाद? थोड़ी देर बाद बोले, हम लोग इंग्लिश में कहते हैं वॉशरूम, उर्दू में कहते हैं शर्म आती है ना, क्यों भाई? अंग्रेजी में कहेंगे तो वो जो जिसको हम पखाना कहते हैं उसको अंग्रेजी में लोग कहते हैं मैं स्टूल पास करने जा रहा हूँ, ये मरबूबियत है हमारा, तो अंग्रेजी में स्टूल कहने से कि वो पाक हो जाएगा, मैं यूरिन करने जा रहा हूँ, पेशाब कहेगा तो क्या अंग्रेजी में यूरिन
वो पाक हो जाएगा पेशाब। ये गौर नुकता आ गया है कि मरबूबियत आदम है। खैर चले, तो बंदा वॉशरूम में जाता है, बैतुलखला में जाता है और ये फरागत करता है। अजीब बात है कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फलसफा रह गया, तलखीन गजाली न रही। इमाम गजाली लिखते हैं जितना ज़्यादा मुरक्कब खाना होगा, पैसा भी ज़्यादा लगेगा बनाने पर, तैयार करने में भी वक्त लगेगा, खाना खाने में भी चबाने में भी टाइम लगेगा, उतारने हजम करने में भी ज़्यादा टाइम लगेगा, वॉशरूम में भी ज़्यादा टाइम लगेगा, और जब फारिग होगा तो बदबू भी उसमें ज़्यादा आती है, और ये खाना जब सड़ता है तो इसमें बदबू भी ज़्यादा आती है। और जितना सादा खाना होगा सस्ता भी होगा, बनाने में टाइम कम, सही है, प्रेजेंट करने में टाइम कम। बच्चों को भी समझ आ रही है, बच्चे बड़े प्यारे माशाल्लाह, हाँ बच्चे फितरत पर होते हैं, हाँ उसको चबाने में भी टाइम कम, उसके हजम करने में भी टाइम कम, और वॉशरूम के अंदर मसाइल भी कम और बदबू भी कम, और सड़ जाए तो भी बदबू। ये इमाम गजाली की तलकीन है कीमियाए सादत। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना खूबसूरत लग रहा था वो खाना, कितना खुशनुमा लग रहा था वो खाना, क्या प्रेजेंटेशन, आज के अल्फाज में कहो तो किस तरह सजा सजा के जब तुम खा लेते हो तो उसका हशर क्या होता है। यही दुनिया है, यही दुनिया है, बड़ी खुशनुमा, बड़ी खूबसूरत, बड़ी प्यारी, बड़ी अट्रैक्टिव, बड़ी कीमती नजर आ रही है। सैयदना अली ने फरमाया रज़ी अल्लाह अन्हु, कितने खूबसूरत चेहरे थे आज मिट्टी के नीचे हैं, कितनी खूबसूरत आँखें थी आज मिट्टी के अंदर मिल चुकी हैं, कितने खूबसूरत घर खड़े हैं मकीन रहने वाले घरों के नीचे मिट्टी में चले गए, सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बन जाएगा। ये पुरानी रुकू हुई है, बच्चों को समझ नहीं आएगी, जाएगा जब जहाँ से कुछ भी ना साथ होगा, दो गज कफन का कपड़ा तेरा लिबास, जाते ना कब्रिस्तान, बच्चों को भी लेके जाया करें, लड़कों की बात हो रही है तरबियत के लिए, ठीक दिखाएं, किसी की गाड़ी जाती है सर, महल जाता है, जायदाद जाती, गार्ड्स जाते, कुर्सी जाती, महल जाता है, एसी जाता है, एटीएम कार्ड, और कहते हैं कफन में तो जेब भी नहीं होता, कफन में जेब भी नहीं होता, समझ आती है ना, मगर फिर भी कोई मसला, लड़ रहे इसी के ऊपर, मर रहे इसी के ऊपर, और कहां दुनिया खड़ी है। आइए जरा दुनिया वालों की भी सुन लें, दुनिया वालों का मेयार क्या है, दुनिया परस्तों का मेयार क्या है, पैसा है तो इज्जत है, पैसा नहीं तो इज्जत नहीं, घर बड़ा है तो इज्जत है, छोटा है तो झोपड़ी है तो शरीर है, गाड़ी चमकीली ब्रांड न्यू किस्म की लश कारा मारती भी हो भी इंसान है, बराबर से गुजरती है तो अंदर कुछ तो होता है ना, कोई कहे मुझे कुछ नहीं होता तो भाई फिर तो कुछ और इंसान को नहीं, कुछ तो होता है। कानून को देखकर लोगों को बहुत कुछ हुआ था, सूरह कसस, सूरह कसस में कानून का वाकया, आहा कहते क्या नसीबों वाला है ये कानून, बड़ा सरदश के साथ निकला, हड्डो बचो की सदाएं भी होंगी, आज की इस्तेमाल में कहीं नाके भी लगे होंगे, रोड भी ब्लॉक होंगे, मुहाफिज भी साथ होंगे, गार्ड्स भी साथ चल रहे होंगे, सवारी भी बेहतरीन होगी। दुनिया परस्त ने कहा बड़े नसीबों वाला है, लेकिन उसके बाद अल्लाह ने कहा फ़ख़सफ़ना बिही मदीनार, अब हमने उसे उसके घर समेत जमीन में धंसा दिया, निशाने इंदर बना। तो आज दुनिया में मेयार क्या चलता है, रुपया पैसा है तो है, नहीं तो जरीर विचार, घर बड़ा है तो इज्जत है, चाहे हराम खोरी का क्यों ना, किस कदर बड़ी गुस्ताखी वो करते हैं, हराम कमाई से महला बन, हलाल का तो मैं पैसे ही करता, हराम कमाई से महला बनाते हैं, जायदादें बनाते हैं, और ऊपर लिखते हैं हादा मिन फज़ली रब्बी, ये मेरे रब के फजल में से, ओ गुस्ताखी है ये, बेअदबी है कुरान के, हराम ना से तुम अपनी जायदादें बनाओ और उस पर लिखो हादा मिन फज़ली रब्बी, ये रब के फजल में से। तो दुनिया का मैार ये है, और सुने ये दुनिया अगर इस मैार को मैार बनाए जो कि बन चुका, तो दुनिया भी अचीरन, हमने तो बात कर दी आखिरत की, अल्लाह तो इस दुनिया को भी जो अंग्रेजी में हम सुनते हैं अ बेटर प्लेस टू लिव, इंग्लिश में कहते ना, अल्लाह वो भी देना चाहता है दुनिया में, मगर ईमान की दौलत के साथ, नेक अमाल की दौलत के साथ, सूरह नहल में है, जो ईमान पर हो नेक अमल पर हो अल्लाह पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमाएगा। लेकिन अगर मैयार सिर्फ माल हो, दौलत हो, शोहरत हो, इख्तदार हो, कुर्सी हो, वाहवा हो, इस फेम हो, तो फिर क्या होगा, माल को जमा करने ही की फिक्र होगी,
चाहे अपने भाई का गला काट कर क्यों ना मिले, चाहे अपने यतीम भतीजों का माल हड़प ही करके क्यों ना मिले, क्या ये चाहे बेवा भावच का विरासत का हिस्सा हड़प कर ही क्यों ना मिले, चाहे दो नंबर का एक नंबर का बताकर हराम कमा कर ही क्यों ना मिले, चाहे डाके मार कर ही क्यों ना मिले, चाहे चोरी कर ही क्यों ना मिले। क्योंकि मयार क्या है भाई, कामयाबी का पैसा है तो कामयाब हो, तब गर्दन भी कटेगी, चोरी भी होगी, डाका भी होगा, पूरी कौम का सौदा भी होगा। अमेरिका से पाकिस्तानी मारा तो तमाचा लेकिन लगा जोर से, क्या ये तो अपनी वालदा को भी फरोख कर देगी अगर इन पर डॉलर मिल जाए। क्यों माल चाहिए बस, किसी तरह भी मिले। बात समझ आ रही है भाई, अगर ये मयार हो जाए तो फिर माशरे का हशर ये होगा, कत्ल, डाके, चोरी, सब कुछ। और इसके बरक्स अल्लाह का मयार, अल्लाह फरमाता है सूरह हुजरात आयत नंबर 13 में, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह की निगाह में तुम में सबसे बढ़कर इज्जत वाला कौन है, सबसे बढ़कर अल्लाह का तक्वा इख्तियार करने वाला। किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर, किसी अरबी को किसी आजमी पर, किसी आजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं सिवाय तक्वा। हम हिंदुओं को तो बुरा भला कहते हैं कि ब्राह्मण शूद्र की तकसीम कर रखी है, तबकाती तकसीम है, ये ब्राह्मण ऊंची जात का, ये शूद्र छोड़ नीची जात का, ये एक गिलास में पानी भी नहीं पी सकते, है ना। बड़ा मशहूर वाकया मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से गालिबन है, कहीं मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान मनाजरा था तो लोगों ने शादी से कहा, शादी बड़ा मनाजरा है, तो बड़ा पंडित आ रहे हैं, जरा आप आ जाए। तो बेटा मेरी तो तबीयत ठीक है, बड़ा बीमार हूँ, मैं तो चल भी नहीं सकता। का शादी थोड़ी देर के लिए, अच्छा चारपाई पे लेटा लो, मुझे चारपाई पे ले जाके स्टेज पे लेटा देना, बस 5-10 मिनट बेटा, ज्यादा टाइम नहीं, तबीयत ठीक नहीं। ठीक हो गया, शाह साहब को ले आए, स्टेज सजा, और शाह साहब ने कहा भाई एक गिलास पानी दे दो, एक गिलास पानी आ गया। शाह साहब ने बिस्मिल्लाह पढ़कर, बल्कि नहीं, वो एक काजी शुगर को नीचे जात वाले को भेज दो, बड़ी मुश्किल से मिला, क्योंकि तो बैठने भी नहीं देते बराबरों के पास, ऊंची जात वालों के पास बैठने भी नहीं देते। आया था बेटा पानी पीने और आधा गिलास छोड़ देना, उससे पानी पिया और आधा गिलास छोड़ दिया। शाह साहब ने आधा गिलास लिया और उस पंडित जी को कहा पी लो जी, राम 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 राम, मैं तो नहीं पी सकता, मैं तो नहीं पी सकता, क्यों, ये तो निचली जात का, मैं क्योंकि मैं तो बराबर ऊंची जात। शाह साहब ने बिस्मिल्लाह रहमान नहीं पढ़ा, पानी पिया, क्योंकि उस बंदे ने शराब पी थी, न इस पानी में शराब पी गई थी। इस मसले को जहन में रख लीजिएगा, बेटा हमारे जहन इन फिकी नुक्तों की तरफ ज़्यादा चले जाते हैं और असल से हम दूर हो जाते हैं जी। तो शाह साहब ने बिस्मिल्लाह पढ़ के पानी पिया, कहा भाई अस्सलाम वालेकुम, मैं घर जा रहा हूँ, मनाज़रा ख़त्म हो गया। समझ आ गई जी, या ईशा के बाद समझ आएगी, ठीक है, मुझे दिल में समझ आएगी, बहुत पहले मैंने सुना था आपको माशाल्लाह जल्दी समझ आ गई। अरे तुम्हारे मजहब के मानने वालों की हरकत तो देखो, ये तो एक गिलास में पानी अगला पीने तो ये समझते ही हराम है मेरे लिए, ये छूत है मेरे लिए, ये नापाक है मेरे लिए। हमने तो इसी का बचा हुआ पानी बिस्मिल्लाह पढ़कर पी लिया। भाई हमारे दीन के अंदर कोई इस तरह का मसला नहीं। याद रखिएगा, काफिर के की नापाकी अकीदे की नापाकी, ये नहीं कि वो काफिर की उंगली मेरी उंगली को टच कर जाएगी तो मेरी उंगली नापाक हो जाएगी, उसके अकीदे की नापाकी। और मनाजरों के अंदर इस तरह के मामला करने पड़ते हैं। ये तो हो गया, हाँ जी वो बड़े जालिम लोग थे। मुझे बताइए हमारे इज्जत के मेयार क्या है, नेकी, तक्वा, ईमानदारी। अब्दुल्ला सलीम साहब ने अपने जज्बात को इजहार कर दिया, मेरे तो पक्का कस्टम में रहे, मेरे दादा कस्टम में रहे, 75 साल से हम उसी घर में हैं जो कराची के पुराने मोहल्ले के अंदर है। हमारे पक्का तो कोई मेडल नहीं मिला, हमारे पक्का के लिए तो कोई कमेंट्स नहीं आए। ईमानदारी से जिंदगी गुजारी, हाँ ये हमें इत्मीनान है कि अल्लाह ने उनकी हलाल कमाई की बदौलत हमें दीन की तरफ लाने का अल्लाह ने फैसला फरमाया। ये हम समझने के लिए मेडल है, ये हमारी माँ के लिए मेडल है, मगर दुनिया वालों के लिए तो नहीं है। उधर पागल आदमी था तुम्हारा बाप, 2000 बंगले बना लेता, फिर जाके हज उमरा कर लेता, सारा सफाई हो जाता। हमारा चलन कुछ और है भाई, इसलिए आज दुनिया में भी सुकून नहीं है। माल दौलत ये मयार बना हुआ, तो चोरी कत्ल गारत करी। और जिस माशरे में नेकी और तक्वा मयार बन जाए, जिस माशरे में नेकी की कदर हो, तक्वा की कदर,
ईमान वाले के ईमान की कदर। फिर क्या होता है, हसन बिलाल तशरीफ लाते और सैयद उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु क्या फरमाते, हमारे आका बिलाल आते हैं, हमारे आका बिलाल आते हैं। ये बिलाल को ऐसा किस्मत मिली है, ना बिलाल का घर ऊंचा था, ना बिलाल का खानदान बड़ा था, ना बिलाल के पास दौलत थी, ना बिलाल के पास जायदाद थी। क्या था, रजी अल्लाह अन्हु, ईमान था, तक्वा था, इतना कि अल्लाह के पैगंबर मेराज की शब बिलाल के कदमों की आवाज आसमानों के बस में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कदर है। और एक अंग्रेज ने किताब लिख दी, मजे की बात, 500-600 पेज की मोटी किताब, उसका टाइटल द बिलाल। द बिलाल तो बहुत होंगे दुनिया में, बट ही वाज द बिलाल रजी अल्लाह तआला, काफिर है, अल्लाह अकबर कभी सैयदना बिलाल, हमारे आका बिलाल आ गए रजी अल्लाह तआला, ये सैयदना उमर फरमा। तो भाई इस दुनिया में भी सुकून, कुरान तो वाज़े है, अला बिज़िक्रिल्लाह ततमइन्नुल क़ुलूब, आगा हो जाओ दिलों को इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र, अल्लाह की याद से मिलता है। इधर भी सुकून मिलेगा मगर ईमान वालों को, ईमान अमन देता है बंदे को। तफ़सीर में का मौका नहीं, बानी तंज़ीम इस्लामी डॉक्टर शाह साहब के बड़े कीमती दुरूस है कि ईमान बंदे को अमन देता है, और जब बंदा अमन में आता है तो दूसरों के लिए अमन का बाइस बनता है। तो में से कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि अपने भाई की कोई बात पसंद ना करे जो तेरी पसंद करता है। मुसलमान वो जिसकी जात, जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, ये ईमान बंदे को अमन देता है, वो दूसरों के लिए अमन का बाइस बनता है। इतनी बड़ी दौलत है ईमान कि इधर भी अल्लाह तुम्हें अमन देगा, इधर भी अल्लाह तुम्हें सुकून देगा, इधर भी अल्लाह तुम्हें इत्मीनान देगा, इधर भी अल्लाह तुम्हें हयात तय्यिबा पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाएगा। अच्छा जी, मैंने एक और आयत तिलावत की थी, बड़ा प्यारा लफ्ज़ है अरबी में फलाह का, तफ़सील तफ़सील का मौका नहीं। अल्लाह फरमाते कामयाब कौन, अफ़लाहा मन तज़क्का, कामयाब यकीनन वो हुआ जिसने तज़किया कर लिया। बड़ा मौसू है, सादा बात, एक पौधे को परवान चढ़ाते हैं, खाद देते हैं, पानी देते हैं, धूप भी चाहिए होती है, ये ज़रूरत है उसको परवान चढ़ाने के लिए। कांटे आ जाते हैं, पत्ते पीले पड़ जाते हैं, झाड़ियाँ लग जाती हैं, ये मवानी हैं, ये रुकावटें हैं उसकी तरक्की में, इनको दूर करना पड़ता है। पीले पत्ते हटा दो, झाड़ियाँ हटा दो, ठीक हो गया। तो एक पौधे को परवान चढ़ाने के लिए कुछ देना ज़रूरी और कुछ चीज़ों से उसको बचाना ज़रूरी, यही तस्किए का अमल है। बंदे का कुर्ब अल्लाह से बढ़े, बंदे का ताल्लुक अल्लाह से बढ़े, इसके लिए कुछ उसने काम करने हैं और कुछ कामों से उसने अपने आप को बचाना है। दीनी सलाह में कहें अल्लाह उसके रसूल की इताअत करनी है, मासियत की नाफरमानी नहीं करनी। कुरान करीम कहता है सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 71 में, मन युतिअल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़ा अज़ीमा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो अज़ीम कामयाबी हासिल कर लेगा। तो कुछ आमाल करने वाले जिनका हुक्म दिया गया वो अंजाम देना, और जिन कामों से रोक दिया गया उससे बचना, और सादा कर ले, नेकी में आगे से आगे बढ़ना और बदी से अपने आप को बचाना, ये करते हैं तो अल्लाह कहता है कद अफलाहा मन तज़क्का, यकीनन कामयाब हुआ जिसने तज़किया कर दिया। अलबत्ता अल्लाह ने जिन कामों के करने का हुक्म दिया वो मेरी चंद इनफरादी ज़िंदगी के मामला से मुतालिक नहीं है, मेरे घर से मुतालिक नहीं है, मेरे माहौल माशरे से मुतालिक नहीं है। अल्लाह ताला ने जिन बातों से मना फरमाया और जिन कामों से रोक दिया है वो सिर्फ मेरी ज़ात से मुतालिक नहीं, मेरे घर, मेरे माहौल, मेरे माशरे से मुतालिक भी हैं। तो अब तज़किया जो कामयाबी के हुसूल के लिए लाजिम है, हकीकी कामयाबी के लिए, इसका एक आला तर तसव्वुर क्या है, जिसको दीन अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर कहता है। नेकी का हुक्म देना, बदी से रोकना, और इस काम की उम्मत खड़ी की गई सूरह इमरान की आयत नंबर 110, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम बेहतरीन उम्मत हो जिन्हें लोगों के लिए बर्पा किया गया, तुम नेकी का हुक्म दोगे और तुम बदी से रोकोगे, ये है इस उम्मत के करने का काम। पहले हुजूर कर रहे थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरह आराफ की आयत नंबर 157 में है, यअमुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको मारूफ का हुक्म देते और मुनकर से रोकते। हुजूर अलैहिस्सलाम की खत्मे नबूवत के बाद ये जिम्मेदारी उम्मत मुस्लिमा के कानों पर है, तुमने नेकी का हुक्म देना, तुमने बदी से रोकना है। अब बताइए अकेले अकेले नेक बनना काफ़ी है ना, कुरान करीम कहता है कु अनफुसकुम वअहलीकुम नारा, अपने आप अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ।
قرآن حکیم کہتا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی علیہ السلام اپنے قریبی رشتہ داروں کو اللہ کے عذاب پکڑ سے خبردار کیجیے، ڈرائیے۔ اور قرآن کہتا ہے تمہیں سارے انسانوں کے لیے کھڑا کیا ہے۔ دو آیات میں نے اور تلاوت کی تھی، بلکہ ایک آیت اور ایک سورت، سورہ زمر کی آیت نمبر 15 ہے، قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اے نبی علیہ السلام فرما دیجیے سب سے بڑھ کر واقعی خسارے میں کون لوگ ہیں؟ جو اپنے آپ اور اپنے گھر والوں کو کل قیامت کے دن خسارے میں ڈالے ہوں گے۔ سب سے بڑا خسارہ کدھر کا ہے؟ آخرت کا۔ دنیا میں 2-4 لاکھ کا، 2-4 کروڑ کا بھی نقصان ہوتا ہے، بندہ پھر اس کو ریکور کر لیتا ہے، بیمار ہوتا ہے تو علاج کرا لیتا ہے، ٹانگ ٹوٹتی ہے تو ہڈی جڑ جاتی ہے اللہ کی فضل سے، کاروبار میں ڈاؤن آتا ہے تو اب بھی آتا ہے، ایک لائن میں ناکام دوسری لائن میں شروع ہو جاتا ہے، ایک نوکری جاتی ہے دوسری نوکری کی کوشش کر لیتا ہے، اس خسارے کا ازالہ ہو جاتا ہے۔ لیکن نہیں، سب سے بڑا خسارہ کہاں کا ہے؟ آخرت کا۔ اور اس کے لیے میں نے سورۃ تلاوت کی تھی، والعصر، اللہ فرماتا ہے قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، یقینا سارے کے سارے انسان واقعی خسارے میں۔ یہ کون فرما رہے؟ اللہ، قسم اٹھا کر۔ اور حضرات اہل علم بھی مجلس میں ہیں، انا، یہ بھی عربی میں تاکید کے لیے، الانسان سب کا ہی ذکر ہو گیا، لفی میں نام تاکید کا، یہ بھی ایمفیسس کے لیے، اور خسر میں نکرہ میں آنا خبر کا، یہ بھی اہمیت کا پہلو ہوتا ہے، بڑی تاکید ہے۔ اس ایک آیت میں اللہ قسم اٹھا کر فرما رہے یقیناً سارے کے سارے انسان خسارے میں۔ ایک چھوٹا سا تجزیہ اور دیکھ لیں، آج ایک کافر بھی سیدنا بلال کا نام عزت سے لے رہا ہے، عظمت کا ہے، اور آپ ہم تو کہیں گے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ خوبصورت تھے ظاہری طور پر، ہونٹ بھی موٹے تھے، چہرہ سیاہ تھا، دولت نہیں تھی، گھر بھائی غلام تھا، کچھ بھی نہیں تھا، ابو لہب کے پاس کیا تھا؟ سب کچھ جو آج ہمارا دنیا کا معیار ہے، دولت تھی، سردار تھا، مالدار تھا، خوبصورت تھا، نام تو عبد الغصہ تھا، ابو لہب، یہ لہب شولے کو کہتے ہیں، سرخ چہرہ، سرخ بھی تھا چہرہ، خوبصورت بھی تھا، مالدار بھی تھا، قریش کا تھا، سردار بھی بنا مطالعے کے بعد، قریش کا سب کچھ تو تھا، کیا نہیں تھا؟ ایمان نہیں، تقویٰ نہیں ہے، سورہ لہب میں نہیں، سورہ لہب میں نہیں، اور بلال حبشہ کے ہیں، طلب و تڑپ تھی، آسمانوں پر قدموں کی آواز حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سورت کی تشریح اس کو کافی سمجھ لیں۔ آج زمین پر کوئی ہے جو فرعون کا نام عزت سے لیتا ہوں؟ کوئی ہے؟ خدائی کا دعویٰ کیا تھا، محلات تھے، بادشاہ تھی، نوکر چاکر تھے، افواج تھیں، ڈھیر تھے، خزانے تھے، لوگ تھا، دبدبہ تھا، شان تھی، شوکت تھی، ارے تاریخ بتا رہی ہے، جو آگے بیان کرتا معیارات پر نہیں، دنیا میں بھی ذلیل رسوا ہوئے، اللہ کے عذاب میں تو آئے ہیں، دنیا عزت سے نام نہیں لیتی۔ اور جو آگے 4 معیارات ہیں ان پر پورے اترے، دنیا ان کی عزت کرتی ہے، یہ تاریخ بتا رہی ہے، خالد تو بتا رہا ہے، تمہارے کچھ خیال دے دو تاریخ کے اندر اٹھ کر، سارے کے سارے انسان خسارے میں، الا الذین آمنوا، سوائے وہ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، وتواصوا بالحق، اور جنہوں نے مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی۔ سنیے گا، ایمان لے آنا کافی نہیں ہے، اور ہم پڑھتے اور سمجھتے ہوئے آئے ہیں، میں اس ایمان کا دعویٰ کافی نہیں، اس کا یقین ہونا ضروری ہے، اور یقین دل میں ہوگا تو عمل ثبوت پیش کرے گا، اور آج اعمال کیا ثبوت پیش کر رہے ہیں وہ ہم مرثیہ کہہ چکے ہیں، اللہ اس سے بچائے، ہم چلتا پھرتا بندہ مومن نظر آئے، اور چلتا پھرتا امتی دکھائی دے، اور یہ سنائی تھی نا، مومن وہ جسے دیکھ کر اللہ یاد آئے، یہ حدیث اور تشریح میں جملہ، امتی وہ جسے دیکھ کر محمد مصطفیٰ یاد آئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن سورت مکمل نہیں ہوئی، آمنوں کے بعد وعملوا الصالحات، وتواصوا بالحق، اور مل جل کر جنہوں نے ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی، اکیلے اکیلے نہیں، مل جل کر زندگی بسر کرنا، باطل والے اکٹھے ہیں۔ اب یہ کانسرٹ کا اعلان ہو جائے آپ کے شہر میں یا میرے شہر کراچی میں، کانسرٹ پھانڈ میراسی گویلیے ناچ گانے والے آ جائیں، سارے آ جاتے ہیں، کبھی کوئی پوچھتا ہے ذرا تلخ بات آ رہی زبان کہ جو بینڈ اور باجے والے آ رہے ہیں، جو بندی ہیں، یہ بریلوی ہیں، یہ آل حدیث ہیں، یہ ڈاکٹر اسلام والے، یہ جماعت اسلامی والے، کوئی نہیں پوچھتا، بینڈ باجے پر سب کا اتفاق ہو گیا ہے، سارا جگہ۔ اور جب اللہ کے دین کی بات آتی ہے تو ہم پہلے مسجد کے اوپر ٹیگ دیکھ لیتے ہیں اس کا،
की साइज भी देख लेते हैं, मूंछों की हाइट भी देखते हैं, ये फला स्टाइल की मूंछ तो ये है, रईस है फला वाले तो बरेली है, फला वाली तो ये देवबंदी है। अब तो ये आदत होगी ना, हम तो इशारा भी सबाबा हदीस में इतने अल्फाज है, उंगली का इशारा। फिकही बहसों में हम नहीं जाते, हमारा मैदान नहीं, इख्तलाफात छेड़ना हमें आते नहीं है, मगर आज हमारी हालत क्या है, हमने इस इशारा भी सबाबा उंगली के इशारे पर तय करना शुरू कर दिया कि ये अहले हदीस है, यो और ये देवबंदी है, और ये क्या है। सुभान अल्लाह, नमाज जोड़ने को आई थी, मस्जिदें जोड़ने को आई थी, आज हम मस्जिदों को तफसीम का जरिया बना दिया, बैंड बाजे वाले बातें वाले इकट्ठे हैं और हक वाले दाएं बाएं कर दो। अजीब बात है ना, वतवासौ बिल हक, मिलजुल कर एक दूसरे को हक की वसीयत करना। हक ये भी है कोई किसी का माल चोरी कर ले तो उसके हक के लिए बात की जाए, हक ये भी है किसी का कोई किसी पड़ोसी को नुकसान पहुंचाए तो जो बेचारा मजलूम है उसकी मदद की जाए। बिल्कुल सबको हक याद रहते हैं, बीवी को अपना हक याद रहता है, शौहर को अपना हक याद रहता है, पड़ोसी को अपना हक याद रहता है, रिश्तेदार को अपना हक याद रहता है, हुक्मरानों को अपने हुकूक याद रहते हैं, आम को अपने हुकूक याद रहते हैं, सबके हुकूक याद है। नहीं लिहाज तो अल्लाह के हक का लिहाज नहीं है। क्या मतलब, ये जमीन किसकी है, हम तो मालिक नहीं है ना, तो इस पर हुक्म किसका चलना चाहिए, कोई बात करते हैं इसके, कोई परेशानी है इस बारे में, क्यों परेशानी नहीं। अल्लाह के अहकाम टूट रहे, चेहरे गर्म बदल गए, अल्लाह के रसूल फरमाया शान में गुस्ताखी, इमरान खान की शान में गुस्ताखी,
मौलाना फजल रहमान साहब की शादी में साथ लेकर होते हैं तो सबकी हिमायती क्या करते हैं, कैसी जबान चैनल पर, टीवी पर, मीडिया में, गुफ्तगू में, जलसों में आया ना, वो जबान घर वालों के साथ बैठ कर सुन सकते हैं। लेकिन गैरत है भाई, अपने लीडरों के लिए बड़ी गैरत है, हम शहर जला दें, बंद कर दें, सब कुछ कर दें, अल्लाह का हुक्म टूटे, अल्लाह की शरीयत पामाल हो, हमें कुछ भी नहीं हो रहा, ईमान है आपको, जाओ इसको तबाह करो, पहले इस बंदे को बर्बाद करो, इसके चेहरे का तब्दील नहीं हुआ हमारी नाफरमानी को देखकर। हम चाहते हैं कि अल्लाह की जन्नत हमें बैठे बैठे सुकून से आराम से ऑनलाइन ऑर्डर पर प्लेस करके मिल जाए, ना ही नहीं, वतवासु बिल हक की और मिलजुल कर एक दूसरे को हक की वसीयत की, वतवासु बिस सब्र और उन्होंने मिलजुल कर एक दूसरे को सब्र की वसीयत की। ये अकेले अकेले काम नहीं होगा, ये मिलकर काम होगा। और जिस तस्किए की बात पहले आई थी वो अकेले बंदे का तस्किया नहीं, घर का भी तस्किया, माहौल का भी तस्किया, अदालतों का तस्किया, निजाम का तस्किया, सियासत का तस्किया, ये है जो पूरे दीन का हमसे तकादा है। ये करेंगे तो कामयाबी मिलेगी, इसकी कोशिश मेहनत होगी तो कामयाबी मिलेगी। महज चंद आमाल अंजाम देने से दीन के तकादे, तस्किए के तकादे और कामयाबी की शराइत को पूरा करने के तकादे पूरे नहीं हो जाते। ये चार बातें हैं, ईमान भी, नेक आमाल भी, मिलजुल कर एक दूसरे को हक की वसीयत करना भी, वतवासौ बिस्सब्र और मिलजुल कर एक दूसरे को सब्र की वसीयत करना। क्या मतलब है इसका? आखिरी बस 3 मिनट में आपके लिए रोशन। एक ने दूसरे पड़ोसी का नुकसान किया, आप मजलूम की हिमायत में, मैं और आप मजलूम की हिमायत में जाकर उस जुल्म करने वाले के पास, वो आगे से क्या कहता है, तुमने कोई ठेका ले रखा है? कहते कि नहीं कहता? एक ने दूसरे के 10,000 रुपये मार लिए, नहीं देता, आप कहते इसके पैसे वापस करो, वो क्या कहते हैं, पराए भट्टे में डाकू उड़ा दो अपने काम। हाँ ना, तो जब आप किसी के हक की बात करेंगे तो लोग भूल लगाएंगे आपको, मुझे तो गालियां देंगे, वो थप्पड़ भी मारेगा। सबसे बड़ा हक किसका है? अल्लाह का। तो जालिमों के जुल्म का निजाम खत्म करने और अल्लाह का आदलाना निजाम कायम करने की जब बात करेंगे तो लोग खुश होंगे। तकलीफ तो आएगी, परेशानी तो आएगी, मसाइल तो आएंगे, रिटेलिएशन तो आएगी, मुशक्कत तो आएगी, अब सब्र करते हैं और सब्र करने की दूसरे को दावत देनी है। और याद रखिए 40 नंबर की बात है सूरह असर में, ये तो खसारे से बचने की बात है, ये करोगे तो खसारे से बचे। अब और अमाल, वो तस्किए वाले अमाल, वो इताअत वाले अमाल, वो तक़वा वाले अमाल, वो पूरे के पूरे दीन पर अमल करने की मेहनत मुस्तकिल होगी। तो हाँ, फमन ज़ुज़िया अन्नल नार, जो जहन्नम की आग से बचाया गया और उदखिलल जन्नत और जन्नत में दाखिल किया गया, फ़क़द फ़ाज़, वो यकीनन कामयाब हुआ। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउ गुरूर, और दुनिया की जिंदगी धोखे और फरेब के सिवा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला जो खैर की बात मेरे और आपके सामने आई, अल्लाह ताला मुझे और आपको यकीन भी अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को, कोताहियों को माफ़ फरमाए, और अल्लाह इन तकादों पर, इंफरादी सतह पर है, इज्तमाही सतह पर है, आखिर मतलू और किसी वक्त भी मौत आ सकती है, अल्लाह तैयारी की तौफीक दे, होने से पहले कि कल के खसारे से बचने और हकीकी कामयाबी के लिए ये मेहनत करनी। अल्लाह की जन्नत सस्ती नहीं है भाई, अल्लाह की जन्नत सस्ती नहीं है, मुशक्क़तों से घेरी गई। हाँ, उस मेहनत के लिए अल्लाह ताला मुझे और आपको इंफरादी जिम्मेदारियाँ भी और इज्तमाही जिम्मेदारियाँ भी अदा करने की तौफीक अता फरमाएं। यही तंजीम इस्लामी की जानिब से हम दावत देते हैं। हम नोट का मुतालबा नहीं करते, हम वोट का मुतालबा नहीं करते, हम कहते हैं दीन हम सबका है, इसका सीखना, इस पर अमल, इसकी दावत और इसके क़याम की जद्दोजहद इज्तमाही तौर पर करना, ये रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम के उम्मती होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है, इसी की हम दावत देते हैं। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। बड़ी मोहब्बत, बड़ी तवज्जो से, मेरे तो ख्याल था कि शायद पौने साथ के साथ के दरमियान फारिग हो जाएंगे, मगर आपकी बड़ी मोहब्बत के, आपने बड़े तहम्मुल से, तवज्जो से बातें सुनी। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक दे, मस्जिद की इंतज़ामिया को, हमारे साथियों को, इन तलबा तलबात का तलबा को, जो लोग शरीक हुए थे सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب السماوات والأرض يا مالك الملوك يا رب الأرباب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم ايد الاسلام والمسلمين اللهم
انصر الاسلام والمسلمين اے اللہ ہم سب کی ہمارے ماں باپ کے تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو عزت اور عزت و بلوا عطا فرما اے اللہ آخرت کے طلبگار بنا دنیا کی فتنے سے مال کی محبت کے فتنے سے محفوظ فرما اے اللہ تقویٰ کی روش عطا فرما اے اللہ ہمارے ایمان کو یقین کی کیفیت تک پہنچا دے ہمارے اعمال کو صالح بنا دے اپنے رب پیارے رسول علیہ السلام کی کامل اطاعت کی توفیق عطا فرما اے اللہ دین کے لیے حمیت اور غیرت عطا فرما اے اللہ دین پر عمل اور دین کی دعوت کو پیش کرنے دین کی دعوت کو عام کرنے اور دین کے قیام کی جد و جہد کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ہمارے بیمار کو ایمان کے ساتھ مکمل صحتیابی عطا فرما اے اللہ ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ اے اللہ ایمان پر خاتمہ عطا فرما اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما اے اللہ قیامت کی ذلت سے رسوائی سے محفوظ فرما اے اللہ روز قیامت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما دے اے اللہ جہنم سے آزاد فرما اے اللہ جہنم سے آزاد فرما دے اے اللہ جہنم سے آزاد فرما یا اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما یا اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما یا اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله धड़क डिजिटल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।